अस्सलाम वालेकुम। ये देखें जी, ये हमारा गांव है। ये देखें कितना खूबसूरत प्लेस है। बहुत ज़्यादा कभी यहाँ पे रौनक हुआ करती थी। ये देखें हरी भरी फसलें हैं माशाल्लाह। ये देखें बहुत ज़्यादा पुरसुकून माहौल, ठंडी ठंडी हवा चल रही है और लगता है बारिश का भी इंशाल्लाह मौसम बन रहा है। ये देखें, ये देखें। और ये जो है ये खूबसूरत साथ मस्जिद भी आपको नज़र आ रही है। ये देखें बहुत प्यारी खूबसूरत मस्जिद है। बहुत हल्की हल्की ठंडी ठंडी हवा चल रही है। देखें माशाल्लाह बहुत ज़्यादा